ये डाल देती हूँ मिर्च और जीरा डाल के पहले पीस लेती हूँ। तो हमारे ये पीस के तैयार हो चुका है और मैं अब बनाऊंगी कचरिया की चटनी। कचरिया डाल देती हूँ। डाल दी है कचरिया और अब मैं इसे पीस देती हूँ। अब हमारी चटनी बन के तैयार हो गई है। ये बन गई है कचरिया की चटनी और इसको हम कटोरी में निकाल लेते हैं।